तमाम सुनने और देखने वालों को असलाकुम अच्छे दोस्त कभी बूढ़ा होने नहीं देते अलाद वसीयत पूछती है रिश्तेदार हैसियत पूछती है लेकिन अच्छे दोस्त खैरियत पूछते हैं अल्लाह ताला के रास्ते पर ख़ुद भी चले और दूसरों को भी चलने की तलक़ीन करें अपने अमल और नियत को पाकिज़ा बना ले कुछ मिले ना मिले रब की मोहब्बत ज़रूर मिलेगी यही तुम्हारी सबसे बड़ी जीत है कब्र में उतरने का तस्वुर भी कितना खौफनाक होता है और अमल के बगैर उतरना तो इंतहाई वशतनाक होगा ये अल्लाह हमें ऐसी हालत में मौत देना कि तुम हमसे राज़ी हो अहमियत अल्फाज की होती है लेकिन असर हमेशा लहजे का होता है इसलिए हमेशा चाहिए कि अपने अल्फाज को शीरीन और लहजे को नरम रखे जिससे दूसरों पर हमारी शख्सियत का अच्छा तासीर पड़े चोंटी अगर किसी रास्ते से गुज़र रही हो और आप उसके रास्ते में उंगली रख दें तो आपकी उंगली उठाने का इंतज़ार नहीं करेगी बल्कि अपना रास्ता बदल कर अपने मंजिल की तरफ चल पड़ेगी इसलिए रास्ते और मंजिल उनको मिलते हैं जो अपने आप पर और अपने रब पर कामिल यकीन रखते हैं किसी के कुछ कहने पर रुक मत जाइए अपना सफर जारी रखिए दिल दिल से मिले तो इंसान जिंदा है दिल दिल से मिले तो इंसान जिंदा है।, तो है दिल रब से मिले तो ईमान जिंदा है दिल रब से मिले तो ईमान जिंदा है